दोस्तों, इस लड़की ने तो अपने बॉयफ्रेंड की बोलती बंद कर दी। आखिर हुआ कुछ ऐसा, इस लड़की का बॉयफ्रेंड इस लड़की को कहता है कि तुम्हें कुछ नहीं आता है, मैं किसी भी तरह की पेंटिंग बना सकता हूँ, तुम कुछ नहीं बना सकती हो। यह सुनकर लड़की गुस्सा हो जाती है और पेंटिंग बनाने चली जाती है। लड़की को पेंटिंग बनता देखे इसका बॉयफ्रेंड मजाक उड़ाता है और कहता तुम्हें कुछ नहीं आता है। आगे ये लड़की ऐसी पेंटिंग बनाएगी जिसे देखकर इसका बॉयफ्रेंड हैरान हो गई। लेकिन आप लोग देखने से पहले अपने प्यारे देश के लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। लास्ट में लड़की कुछ ऐसी पेंटिंग बना देती है जिसे देखकर इसका बॉयफ्रेंड चौंक जाता है।